हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप एक यूट्यूब चैनल पे। तो आप लोग के भी इस ब्लूटूथ पार्टी स्पीकर में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसको आप बहुत ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि ये देख रहे हैं AK401 इसका मॉडल है, और इसमें ज़्यादातर चार्जिंग जैक का प्रॉब्लम आता है, चार्जिंग आईसी का प्रॉब्लम आता है, और एक नया प्रॉब्लम ये भी है इसमें कि जिस तरह से बैटरी लो होने के बाद इसमें साउंड आता है, तो आप जितना भी इसको चार्ज कर लें, इसमें ये प्रॉब्लम दिखाता है। ये इसका ज़्यादातर इसमें यही दिक्कत आता है। तो चलिए इसको चेक करते हैं और बताते हैं कि इसमें ये प्रॉब्लम क्यों आता है। एक मिनट इसको खोल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका इस तरह का इसका अंदर में सर्किट होता है। मेन सर्किट यही है, और एक ये बैटरी है 2200 mAh का, किसी में 1600 mAh, किसी में 1200 mAh भी होता है। और ये आप वॉल्यूम देख रहे हैं इसमें, और इसमें प्रॉब्लम कहाँ पे है वो आपको बताते हैं। देखिए, ये देखिए इस जगह पे ये आईसी जो आप देख रहे हैं, ये देखिए ये आईसी प्रॉब्लम इस आईसी में है। इस आईसी में प्रॉब्लम है इसका। ये जो बैटरी का वायर जहाँ पे लगा हुआ है, ये देख सकते हैं, ये बैटरी का वायर है, रेड और ब्लैक। ये बैटरी के वायर के पास जो इस तरह का 6 पिन का आईसी होता है। ज़्यादातर ये जो आवाज़ कटने वाला प्रॉब्लम होता है, इस आईसी की वजह से आता है। आपको करना ये है कि ये आईसी अगर आपके पास हो कोई पुराने बोर्ड में, तो आप उससे निकाल के लगा दीजिए। अगर आपके पास नहीं है, तो इसका भी एक उपाय है, आप इसको हटा करके, इसको रिमूव करके, इसका 2 ट्रैक को आपको शॉर्ट करना है। तो आपको चलिए हम इसको रिमूव करके 2 ट्रैक शॉर्ट करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको रिमूव करने से पहले आप बैटरी का वायर खोल लीजिएगा। और इसमें एक और प्रॉब्लम भी है, वो भी हम आपको बता देते हैं। एक मिनट। देखिए, इसमें एक और दिक्कत भी आता है बहुत से में, कि चार्ज में लगाते हैं तो वो पावर कंज्यूम नहीं करता है, सिर्फ चार्ज शो करता है, लेकिन उसका बैटरी चार्ज नहीं होता है। तो उसके इसमें भी आपको इसका प्रॉब्लम आ सकता है। जैसे आप चार्ज लगाएं, तो देखिए यहाँ पे चार्ज जैसे लगाएं, वैसे ही ये हमारा पावर सप्लाई में, ये हमारा चार्जर जो है, इसमें देखिए 5 नंबर वाले पॉइंट पे 5 नंबर वाले पॉइंट पे हम लगाए हैं, तो उसमें 0.1 एम्पेयर कंज्यूम कर रहा है। ठीक है। और अब हम जब इस आईसी के पॉइंट को डायरेक्ट करते हैं, तो देखिए कितना एम्पेयर कंज्यूम करेगा। ये देखिए 0.6 एम्पेयर कंज्यूम कर रहा है, और अब चार्ज भी हो रहा है। तो या तो आप आईसी को रिमूव नहीं भी करेंगे, तो देखिए हम आपको दिखा रहे हैं। एक मिनट, दोनों स्क्रीन को एक साथ चलाना थोड़ा मुश्किल है, फिर भी हम कोशिश करते हैं। देखिए, ये देखिए ये आईसी में प्रॉब्लम है। ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस आईसी के देखिए ये वाले ट्रैक को इस ग्राउंड के ट्रैक के साथ अटैच मिला देना है। देखिए हम मिलाएंगे तो यहाँ पर एम्पेयर जो है वो ज़्यादा कंज्यूम करेगा। फिर देखिए, देखिए एक मिनट, देखिए अब ये कंज्यूम भी कर रहा है और लाइट ब्लिंक भी कर रहा है, मतलब बैटरी फुल चार्ज हो रहा है बढ़िया से। हाफ एम्पेयर से ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है अभी। और जब इसको रिलीज़ कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो देखिए 0.1 एम्पेयर कंज्यूम कर रहा है। तो ये ना के बराबर चार्ज हो रहा है। तो एक तो उपाय, आप इसको रिमूव कर दें, उसके बाद इसके ट्रैक को सोल्ड करें आपस में। और एक उपाय तो ये है कि आप यहीं से इसको जंपर मार दें। तो चलिए हम इसका जंपर वाला सलूशन आपको बताते हैं। आप तो रिमूव कर सकते हैं, पर एक जंपर वाला सलूशन है, बहुत आसान है, आपको उसमें कुछ भी नहीं करना है। देखिए ये ट्रैक को, देखिए ये ट्रैक, रुकिए आपको हम इसको ड्राइवर की मदद से दिखाते हैं। एक मिनट, ये देखिए इस वाले ट्रैक को इस वाले ट्रैक से मिला देना है ऐसे। ठीक है। चलिए हम आपको एक जंपर करके दिखाते हैं। जंपर करने से पहले फ्रेंड्स, बैटरी का वायर खोल लीजिए, और ये चार्जिंग कनेक्टर का वायर भी आप खोल लीजिए, क्योंकि सोल्डिंग करते वक्त क्या होता है कि मेन और अर्थिंग सट जाने की वजह से कुछ सर्किट का डायग्राम भी, जो ट्रैक है वो जल सकता है। इस वजह से खोल ही दीजिएगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। इसमें थोड़ा सा सोल्डिंग फ्लक्स डाल लेना है, और आपको एक जंपर कर देना है।
जंपर हो गया फ्रेंड्स। चलिए अब इसको चार्जिंग में लगा के देखते हैं क्या रिस्पॉन्स है इसका। ठीक है, 1 मिनट। ये देखिए बैटरी का वायर नहीं लगाए हैं इसलिए एम्पेयर कंज्यूम नहीं कर रहा है। ये लगा देते हैं बैटरी का वायर। देखिए 0.6 एम्पेयर कंज्यूम कर रहा है। अब इसको बजा के चेक करते हैं। चलिए चार्जिंग से खोल देते हैं इसको। 1 मिनट, डिस्प्ले की तरफ लाइट करते हैं और ये इसको चार्जिंग से हटा देते हैं। देखिए चार्ज में लगा हुआ है। चार्जिंग से हटाने के बाद ऑन करते हैं इसको। ये मेमोरी कार्ड इसमें लगा हुआ है तो एचडी कार्ड से ये बजा। आप सुन सकते हैं फ्रेंड्स, अब कोई किसी तरह का आवाज़ नहीं कट रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चार्जिंग का ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है और ये आवाज़ कटने का प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया है सिर्फ एक जंपर से। तो इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए फ्रेंड्स, इसमें ये जो आईसी हम आपको बोल रहे थे रिमूव करने के लिए, तो बहुत सारे सर्किट में यहाँ पे एक ऑप्शन नहीं होता है शॉर्ट करने का, तो आपको उस केस पे आईसी को रिमूव करके ही शॉर्ट करना होगा। पर इसमें दिया था तो इस वजह से हम बिना रिमूव किए ही इसको डायरेक्ट कर दिए तो काम चल जाएगा। पर फिर भी आप इसको रिमूव कर दीजिएगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये क्या होता है इसमें मेन प्लस ट्रैक और माइनस ट्रैक दोनों होता है इसमें, बैटरी का ग्राउंड और पॉजिटिव नेगेटिव दोनों होने की वजह से अगर ये आईसी हल्का सा भी शॉर्ट है तो ये बैटरी को आपका धीरे धीरे कंज्यूम करते रहेगा। आपका सेट ऑफ भी रहेगा इस तरह से, अगर आप इसको पावर कट भी कर दोगे तो भी हल्का हल्का पावर कंज्यूम करते रहेगा। तो इसलिए आपको करना ही है कि इसको हॉट ब्लूअर से इसको रिमूव ही कर दीजिएगा तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो चलिए हम लोग भी रिमूव कर ही देते हैं इसको। इसके लिए टेम्परेचर रखना है। देखिए हम रखते हैं 350, एयर रखते हैं 2। चलिए इसको रिमूव कर देते हैं। इसके रहने से ही दिक्कत है, ये हट ही जाएगा तो ठीक है। ये लीजिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये रिमूव कर दिए। ये देख सकते हैं आप, 1 मिनट, ये देखिए चलिए गिर गया कहीं, कोई बात नहीं। अब इसको चेक करते हैं फिर से एक बार। तो इसी तरह से हमारी वीडियो को देखते रहिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।